दोस्तों अगर आपके पास Realme का कोई भी स्मार्टफोन है और उसमें आपको साउंड की प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि साउंड बहुत कम आता है, हम YouTube पे आप वीडियो देखते हैं तब भी, और कॉलिंग करते हैं, लाउड स्पीकर कर देते हैं तब भी साउंड की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है आपको Realme के स्मार्टफोन में। दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, मैं 3 सेटिंग ऐसी बताऊँगा जिससे आपके Realme की जो साउंड की जो प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो जाएगी। वॉल्यूम एकदम बेस्ट होगा, हाई होगा और अच्छी आवाज़ आएगी। आप यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे तो एकदम बहुत ज़्यादा आवाज़ आपको सुनाई देगी जैसे न्यू स्मार्टफोन में आती है। ठीक है, तो बस आपको ये 3 सेटिंग करनी होगी। 3 सेटिंग करेंगे उसके बाद आपका जो Realme का जो साउंड प्रॉब्लम है, वॉल्यूम है, वो 100% वर्क करेगा और बहुत ही अच्छी आवाज़ आपको सुनाई देगी, जैसे लगेगा आप न्यू स्मार्टफोन लिए हुए हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मैं यहाँ पे इस तरह की वीडियो पब्लिश करता रहता हूँ। तो चलिए चलते हैं, बताते हैं। सबसे पहले आप अपनी मोबाइल की सेटिंग में आएंगे और यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना होगा। यहाँ पे आपको मिलेगा अबाउट फ़ोन पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको मिलेगा वर्जन पे क्लिक करना है। बिल्ड नंबर पे आपको 6 से 7 बार टैप करना है। 6 से 7 बार टैप करने के बाद आपको फिर से अपना यहाँ पे एडिशनल सेटिंग ओपन करना है। एडिशनल सेटिंग ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डेवलपर ऑप्शन, ये आप देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शन, इस पर आप टैप करेंगे। जैसे आप इस पर टैप करेंगे आप इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे की तरफ, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको ऑन करना है। ठीक है, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, एक ऑप्शन होता है जैसे आपको ऑन करना है, जैसे कि ऑप्शन यही होगा। ठीक है, ऑप्शन है, ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं। ये ऑप्शन इस तरीके से आपका बंद होगा तो इसे आप यहाँ से ऑन कर लीजिए। ठीक है, इस तरीके से अगर ये ऑन हो तो अच्छी बात है। तो दूसरी सेटिंग आपको क्या करनी होगी, दूसरी सेटिंग आप जाएंगे मोबाइल की सेटिंग में ही और यहाँ पे आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम के बहुत सारी सेटिंग मिल जाएंगी, ये आप देख सकते हैं। तो इन्हें आपको यहाँ से फुल करना है। ठीक है, इस तरीके से नोटिफिकेशन, इस तरीके से ये सभी। ठीक है, इस तरीके से करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मीडिया वॉल्यूम और रिंगटोन वॉल्यूम, तो यहाँ पे आपको मीडिया वॉल्यूम आपको करना है, मीडिया वॉल्यूम इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से जैसे मैंने बता दिया है, इस तरीके से। अब आप बैक आएंगे। ठीक है, ये सेटिंग आपको करनी होगी। उसके बाद यहाँ आप वॉल्यूम अप वाला बटन दबाएंगे इस तरीके से, तो यहाँ पे आप 2 डॉट्स पे क्लिक करके ये सभी वॉल्यूम अपने इस तरीके से कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद आपकी आवाज़ बढ़ जाएगी। अगर फिर भी नहीं बढ़ रही है तो आपको यहाँ पे जाना है प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पे आपको लिखना है वॉल्यूम बूस्टर। ठीक है, क्या लिखना है, वॉल्यूम बूस्टर, और इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। ठीक है, जैसे कि मात्र 2.8 MB की एप्लीकेशन है, तो इसे आप यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, इंस्टॉल करने के बाद आपके मोबाइल की जो वॉल्यूम है वो 100% वर्क करेगी और आवाज़ बढ़ जाएगी। ठीक है, फिलहाल मैं इस वीडियो में लेता हूँ विदा। जय हिंद।